हेलो दोस्तों, मैं बाप्पा। आप देख रहे हैं बाप्पा टेक्नो चैनल। मैं आप लोगों को दिखाऊंगा 4022 का ब्रेक कैसे रिपेयर करता है। दोस्तों देखिए ब्रेक ड्रम को कैसे खोलता है। देखिए ब्रेक ड्रम खुला हो गया। ब्रेक ड्रम की सारा सामान बाहर निकल रहा है। दोस्तों देखिए सारा ब्रेक शो खराब हो चुकी है। देखिए ब्रेक डिस्क को चेंज कर रहा है। दोस्तों देखिए ब्रेक लेदर को कैसे खोल रहा है। दोस्तों देखिए ब्रेक ड्रम को हैंड ग्राइंडर से पॉलिश कर रहा है। देखिए दोस्तों बहुत अच्छा से पॉलिश हो गया है। दोस्तों देखिए ब्रेक प्रेशर प्लेट की स्प्रिंग खोल रहा है। देखिए दोस्तों हैंड ग्राइंडर से ब्रेक प्रेशर प्लेट को पॉलिश कर रहा है। देखिए दोस्तों ब्रेक प्रेशर प्लेट को अच्छा से सफाई करके फिटिंग कर रहा है। दोस्तों देखिए प्रेशर प्लेट फिटिंग हो चुकी है। दोस्तों देखिए फिटिंग करके लेदर का जो हाइट वो मेजरमेंट कर रहा है। देखिए दोस्तों ये मेजरमेंट हो गया। दोस्तों देखिए लेदर को कैसे रिपीट करता है। देखिए दोस्तों दोनों ब्रेक लेदर रिपीट हो गया। देखिए दोस्तों हैंड ग्राइंडर से ब्रेक प्रेशर प्लेट को पॉलिश कर रहा है। दोस्तों पॉलिश हो चुकी है। अभी फिटिंग कर रहा है ब्रेक को कैसे देखिए। दोस्तों देखिए पेपर से अच्छा से सफाई कर रहा है। दोस्तों देखिए ब्रेक ड्रम को कैसे फिटिंग करता है।
दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना। देखिए दोस्तों ये फिटिंग हो चुकी है। देखिए दोस्तों अभी ब्रेक को टेस्ट कर रहा है। दोस्तों मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना, सब्सक्राइब करना, मेरा दूसरा ब्लॉग चैनल है वो भी फॉलो करना।